आज है डेली ब्लॉग का 23वां दिन। तो मुझे लगातार डेली ब्लॉग बनाते हुए 23 दिन हो गया। प्लीज़ सपोर्ट करें, लाइक और व्यूज़ बढ़ा दें ताकि मेरा भी चैनल ग्रो हो जाए। तो अभी तो मैं चाय पी रहा हूँ, देख सकते हो चाय पहले से बना था उसे गर्म कर रहा हूँ और बारिश हो रहा है साथ में, तो बहुत ही मज़ा आएगा देखते हुए पीने में चाय। और अभी कुकर पका दिया है दाल के लिए, दाल बन रहा है। और ये क्या कर रही है, तो अभी कुर्सी में बैठी है खाली और चाय पी रही है। उसके बाद दोबारा चाय के साथ क्या खाएगी, ये तो दलिया खा रही है। मज़ा ही आ जाता है, दलिया खाने में बहुत स्वादिष्ट होता है। और ये पूरा खाकर गिलास खाली कर दिया है और बारिश थमने का नाम ही नहीं ले रहा है। बारिश होता ही जा रहा है, होता ही जा रहा है। और ये कुर्सी में बैठेगी, अभी यहाँ पर बैठ गए आराम से। और दाल पकने में अभी टाइम है। तब तक के लिए इस ब्लॉग को मैं एंड कर रहा हूँ। फिर मिलते हैं एक और नए मिनी ब्लॉग में। प्लीज़ सपोर्ट करें, लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।